नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ मिक्सर ग्राइंडर के अंदर कौन सी मोटर हमको लगानी चाहिए, कौन सी उसमें नहीं लगानी चाहिए, कौन सी मोटर में कितनी ताकत होती है, वही आज आपको मैं वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहे। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि ये JMG की मैंने मोटर निकाली है, तो मैं इसमें आपको अंतर बता दूं कि ये कितने इंची की है। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इसके नाप के तो दोस्तों ये 1 इंची से भी कम आ रही है, ये आ रही है 1.25 इंची, यानी कि ये 20 mm आ रही है। तो दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि अगर ये 20 mm है तो इसमें ज़्यादा ताकत नहीं है मोटर में, ये जल्दी ख़राब हो जाती। अगर हमको ये मोटर कंटिन्यू चला दी तो ये जल्दी ख़राब हो जाएगी। तो दोस्तों हमको कौन सी मोटर लेनी चाहिए ताकि वो लंबे समय तक चले और थोड़ी पावरफुल भी हो। तो दोस्तों ये JMG की है, तो मैं आपको JMG की ही दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों ये 20 mm है, तो अब मैं आपको बताने वाला हूँ ये वाली मोटर। तो दोस्तों इसका जो स्टेटर है वो कितने इंची का है, तो आप देख सकते हो। तो दोस्तों आप देख सकते हो ये 1.5 इंची जो स्टेटर है इसका 1.5 इंची है। तो दोस्तों मैं आपको ये बता दूँ ये मोटर बहुत ही पावरफुल है, यानी कि ये मोटर जल्दी जलेगी नहीं और मोटर गर्म भी नहीं होगी, क्योंकि इसका जो स्टेटर है वो बड़ा है और इस मोटर का स्टेटर है वो छोटा है। तो छोटा होने के कारण क्या है, मोटर हीट होती है, गर्म होती है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये मोटर हमको नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि ये आगे दिक्कत करती है। तो दोस्तों ये मोटर हमको नहीं लगानी चाहिए, हमको मोटर लगानी चाहिए सिर्फ 1.5 इंची। और इससे अगर आप पावरफुल लगाना चाहो तो आप 2 इंची भी मोटर लगा सकते हो। अगर आप 2 इंची मोटर लगाओगे तो और भी थोड़ी मोटर पावरफुल मिलेगी आपको। तो दोस्तों वो मोटर जलने का चांस बहुत ही कम रहता है, तो इस कारण हमको 1.5 इंची मोटर लगानी चाहिए, आधा इंची और 1.25 इंची नहीं लगानी चाहिए, क्योंकि उसमें आगे दिक्कत आती है। तो दोस्तों आपको अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहे। धन्यवाद।